दोस्तों ये कहानी दिल को छू लेती है। एक लड़का था, वह रोज एक पेड़ के पास जाकर रोज खेलता था। वह उसका आम खाता और उसके छाया में नीचे सो जाता। लड़का बहुत दिनों बाद पेड़ के पास जाता है। पेड़ उसे देखकर खुश हो जाता है और बोलता है, बेटा आ जाओ खेलते हैं। लड़का बोलता है, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, खिलौने के लिए पैसा चाहिए। पेड़ बोलता है, तुम मेरे फल तोड़कर बेच दो, तुम्हें पैसे मिल जाएगा। लड़का बहुत सारा आम तोड़कर ले जाता है। कुछ साल बाद लड़का आदमी बन गया और वह पेड़ के पास जाता है। उसे देखकर पेड़ खुश हो जाता है। आदमी बोलता है, मुझे घर बनाने के लिए लकड़ी चाहिए। पेड़ हंसते हुए बोलता है, बेटा मेरे तने को काट कर ले जाओ। आदमी तने को काट कर ले जाता है। कई सालों बाद आदमी फिर आता है और बोलता है, मुझे नाव बनाने के लिए लकड़ी चाहिए। पेड़ खुशी से बोलता है, तने को पूरा काट लो। आदमी पेड़ को काट कर नाव बना लिया। सालों साल बाद वह आदमी आता है। उसे देखकर पेड़ बोलता है, माफ करना बेटा, तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं बचा। आदमी उसके पास बैठता है। पेड़ रोने लगा। दोस्तों आपसे गुजारिश है, अगर आप नया पेड़ नहीं लगा सकते तो उन्हें काटो मत। धन्यवाद।